हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू व्लॉग। उम्मीद होगी आप सब ठीक होगे। अभी दोस्तों ने कॉल की, अभी कहा कि भाई नीचे उतर के आओ, बहुत टाइम हो गया है, व्लॉगिंग भी नहीं की है। अभी उतर के जा रहा हूँ, चलते हैं उनके पास, दिखाते हैं आपको। तो गाइस अभी ये देखें मेरे दो दोस्त बैठे हुए हैं। कैसे हो अलीम, ठीक हो? हाँ जी भाई, मैं भी ठीक हूँ। आप बताओ अदनान भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके लगे पड़े भाई, तुम सुनाओ कहाँ गायब हो? मैं थोड़ा काम था तो देखा, तो दोस्त से अभी मिला हूँ और अभी आपको बताता हूँ। थोड़े मसले हुए थे, इसके लिए मैंने व्लॉगिंग बंद कर दी थी। फिर मैंने कहा नहीं बनाऊँगा, फिर सोचा कि बनाऊँ, टाइम हो गया है। अभी बना के आया हूँ, इतने दिन हुए हैं व्लॉगिंग ही नहीं की। आज देखें बारिश का मौसम है, बारिश हो रही है, लाइट नहीं है, इसके लिए आपको नज़र नहीं आया होगा। और अभी गली के कुछ ऐसे हालात हैं। तो गाइस मैं थोड़ा बिजी था और मेरे पेपर भी चल रहे थे, तो अभी फिर से मैंने व्लॉगिंग कंटिन्यू कर दी है। तब तक अभी मैं जा रहा हूँ, तब तक के लिए बाय।